प्रिय मुंबई वासियों, हमारे भारत देश में चल रहे लोकसभा चुनाव के अगले चरण में मतदान हमारे शहर मुंबई में होने जा रहा है और आपके हाथ में अब देश के भविष्य को आकार देने का ये सुनहरा अवसर है। मैं शिखा मल्होत्रा आप सभी से ये विनम्र आग्रह करती हूँ कि अपने मताधिकार का उपयोग अवश्य करें और आगामी सोमवार यानी कि 20 मई 2024 को अपने नजदीकी मतदान केंद्र में जाकर अपना कीमती वोट अवश्य डालें। ध्यान रखें, आपका ये एक कीमती वोट हमारे देश की दिशा और दशा दोनों को बदल सकता है। तो आइए अपनी जिम्मेदारी निभाइए और लोकतंत्र के इस पर्व में बढ़ चढ़कर हिस्सा लीजिए। आणि लक्षात ठेवा, तुमचे मत तुमचा आवाज आहे, तर मग अपना अमूल्य मतदान नक्की द्या।